दोस्तों ये जो आप डिवाइस देख रहे होंगे इसको बोला जाता है गूगल क्रोमकास्ट और इसके जरिए आप अपने मोबाइल फोन का स्क्रीन को किसी भी टीवी के साथ शेयर करके यूट्यूब वगैरह चला सकते हो वाईफाई के माध्यम से। किसी भी टीवी का मतलब ये हुआ कि सीआरटी टीवी हो, एलसीडी एलईडी टीवी हो या कोई नॉर्मल एलईडी टीवी हो, उसके अंदर आप इस डिवाइस को लगा के वाईफाई के माध्यम से अपने मोबाइल फोन को कनेक्ट करके कोई भी चीज चला सकते हो, मूवी चला सकते हो, यूट्यूब चला सकते हो, गेम्स खेल सकते हो, सब कुछ आप कर सकते हो। लेकिन ये डिवाइस अगर आप ऑनलाइन मार्केट से परचेस करने जाओगे तो आपको लगभग 1000 से 1500 रुपीज देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप हमारे इस वीडियो को देखने के बाद परचेस करोगे तो यही डिवाइस आपको लगभग 699 रुपीज के अंदर मिल जाएंगे। तो इसको कैसे कहां से मिलेंगे इसको बताने से पहले इसके बारे में कुछ जो फीचर्स है वो मैं आपको बता देता हूं और आप कैसे इस डिवाइस को एलईडी टीवी के अंदर और सीआरटी टीवी के अंदर लगा के आप यूज कर सकते हो। सारे जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा, इसलिए अगर आप